दोस्तों सर्दियों का मौसम आ गया है, तो सर्दियों में तो जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द काफ़ी तकलीफ़ देता है। तो इससे बचने के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिससे कि ये घुटनों के दर्द में, जोड़ों के दर्द में, कमर दर्द में और इम्यूनिटी बूस्टर में आपको बहुत ही रिलीफ देगा और इससे खून की कमी भी दूर होती है। तो चलो शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 1 कटोरी के बराबर तिल ले लिए हैं। सबसे पहले हम इसे रोस्ट करते हैं। इसको लो फ्लेम पे ही हमने रोस्ट करना है। 2 से 3 मिनट लगेंगे इसको रोस्ट करने के लिए। तो हमारे तिल हल्के से रोस्ट हो चुके हैं, तो इसको हम निकाल लेते हैं। यहाँ मैंने 1 कटोरी के बराबर मूंगफली ले ली है। इसको हल्का सा रोस्ट करके इसका मैंने छिलका पहले से उतार दिया है। और यहाँ मैंने थोड़े से नारियल ले लिया है। इसमें ये भी खून की कमी को दूर करने में हेल्प करती है। ले तो हम इसका पाउडर भी सकते हैं नारियल का, लेकिन इसमें तेल होता है, आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। तो इसको हमने हल्का सा ग्राइंड करना है। तो मूंगफली को हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे और इसी में ये नारियल भी डाल देंगे। तो मूंगफली हमने हल्की सी ग्राइंड कर ली है। अब हम यहाँ पे पैन लेंगे। यहाँ मैंने 2 कटोरी गुड़ की ले ली है और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, 1 चम्मच के करीब, और इसको मेल्ट होने देते हैं। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है। हमने इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी, सिर्फ इसको मेल्ट ही करना है। इसमें तिल डाल देते हैं और पिसी हुई मूंगफली, और 1 चम्मच इसमें छोटा कटा हुआ बादाम, 1 चम्मच कटा हुआ काजू का डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस को बंद कर देना है। लास्ट में हम 1 चम्मच इसमें देसी घी मेल्ट किया हुआ डाल रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक प्लेट को ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसको अच्छे से हिला देते हैं और इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो हमारा गुड़ पाक बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको कट करते हैं। तो हमारा गुड़ पाक बनकर बिल्कुल तैयार है। तो हम इसे आपको निकाल के दिखाते हैं। तो लीजिए, हमारा गुड़ पाक बनकर बिल्कुल तैयार है। आप भी इसे बनाकर खाइए। इससे खून की कमी तो दूर होगी ही, हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। आप दूध के साथ भी इसे हर रोज़ 1 पीस ले सकते हो। तो आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।